हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल कुकिंग कबीर। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गार्लिक टी यानी लहसुन की चाय, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। और अगर आपको सर्दी ज़ुकाम खांसी है तो उसमें ये चाय बहुत ही फ़ायदेमंद है। सर्दियों में इसको पीना चाहिए, इससे आपकी इम्यूनिटीज़ बढ़ती हैं। तो चलिए बताती हूँ कि इस चाय को कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए हमने लेना एक पैन, इसमें हम डाल देंगे आधा कप पानी। पानी को बहुत ही अच्छे से खौला लें। जब पानी बिल्कुल अच्छे से बॉयल हो जाए तब हम लेंगे एक कली, लहसुन की कली, और बड़ी और मोटी लिया है। इसको हमने पतला पतला काट लेना है, बिल्कुल बारीक ना चॉप्ड करें, थोड़ा ही इसको हमने चॉप्ड करके इसमें डाल देना है। और इसको डालकर भी हमने बहुत ही अच्छे से बॉयल करना है पानी और लहसुन की कली को। जब पानी और लहसुन की कली अच्छे से खौल जाए तब हम इसमें डाल देंगे 1/4 चम्मच चाय पत्ती और 1/4 चम्मच गुड़ का पाउडर। इसको हमने बहुत ही अच्छे से अब बॉईल करना है। 2-3 उबाल आने तक हमने इसको बहुत ही अच्छे से बॉईल करना है, ताकि लहसुन का भी अर्क चाय में अच्छे से उतर जाए। जब ये बहुत ही अच्छे से खौल जाए तब हमने फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसको गर्मा गर्म सर्व करें। तो लीजिए, बनके तैयार है गार्लिक टी लहसुन की चाय, जो कि बहुत ही हेल्दी है। आप भी इस सर्दी इसको ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी ये चाय की रेसिपी कैसी लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।